نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي منهاج القاصدين صفحه 547 فصل 2 مراقبه مراقبه کا معنی ہوتا ہے واچ کرنا جب انسان اپنے نفس کو وصیت کرے اور اس پر ذکر کردہ شرائط عائد کر چکے یا جو پچھلے لیسن میں آئی تھی تو اب صرف مراقبہ اور ملاحظہ کی ضرورت ہے یعنی اپنے آپ کو واچ کرنے کی ضرورت ہے خیال کرنے کی ضرورت ہے یعنی خود اپنی نگرانی کرنے کی ضرورت ہے پیچھے ہم نے پڑھا تھا نا کہ انسان جب بندہ صبح کے فریضے سے فارغ ہو جائے تو چاہیے کہ کچھ دیر اپنے دل کو فارغ کرے اور اپنے نفس سے شرائط طے کرے یعنی اپنے اوپر کچھ شرطیں لگائے اور کہے اے نفس میرے پاس سرمایہ صرف زندگی ہے اگر میرا یہ سرمایہ فنا ہو گیا تو تجارت اور منافع سے مایوسی ہو جائے گی یہ جو صفحہ 544 پر باتیں ہیں یعنی انسان اپنے لیے کچھ گول سیٹ کرے اپنے اوپر کچھ شرائط عائد کرے کچھ چیزوں کی پابندی کرے تو جب ایسا کر چکے تو پھر اس کے بعد کیا ضرورت ہے اپنی نگرانی کرنے کی احسان کی تفسیر کرتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احسان یہ ہے کہ تو اللہ کی اس طرح عبادت کرے گویا کہ اس کو دیکھ رہا ہے اور اگر تو اس کو نہیں دیکھتا تو یہ سمجھے کہ وہ تجھے ضرور دیکھ رہا ہے مثلا ایک مثال سے آپ اس بات کو سمجھیں کہ اس وقت آپ کلاس میں بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ مجھے نہیں دیکھ رہے لیکن میں آپ سب کو دیکھ رہی ہوں موسٹلی یعنی کافی سین ہے میرے سامنے کلاس کا جب تلاوت آن تھی تو میں ایک ایک کی شکل دیکھ رہی تھی کہ آپ لوگ کس طرح بیٹھے ہیں اور الحمدللہ انتہائی سنجیدگی اور انتہائی غور و فکر اور خشوع کی کیفیت آپ سب کی نظر آ رہی تھی مجھے ایک بندہ بھی ایسا کم از کم میرے سامنے نظر نہیں آیا کہ جس نے تلاوت کے وقت کوئی بھی ایسی حرکت کی ہو کہ جو نہیں کرنی چاہیے تھی تو مجھے یہ سین اتنا خوبصورت لگ رہا تھا تو میں اس وقت یہی سوچ رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ اس وقت ان بندیوں کو جب دیکھ رہے ہوں گے تو انشاءاللہ کتنے خوش ہو رہے ہوں گے تو یہ ہماری کیفیت جو ہے یہ صرف کلاس کے اندر یا کسی ایک خاص موقع پر نہیں تنہائی میں بھی اللہ کے سامنے اسی طرح ہم عاجزی کے ساتھ خشوع کے ساتھ بیٹھیں اور اس سے بات کریں جب ہمیں کوئی اور دیکھنا رہا ہو تو ہم تو اس کو نہیں دیکھ سکتے پہلی چیز تو یہ کہ اس طرح کریں جیسے ہم اس کو دیکھ رہے ہیں جیسے کسی کو دیکھ کر انسان کی کیفیت ہوتی ہے تو یقینی طور پر وہ زیادہ سٹرونگ ہوتی ہے لیکن صرف یہ احساس کہ وہ ہمیں دیکھ رہا ہے اور ہو سکتا آپ کے دل میں بھی کسی کے یہ خیال آیا ہو کہ استاذہ اس وقت دیکھ رہی ہیں کیمرے کے ذریعے اور ہو سکتا ہے کہ آپ کو پتہ بھی نہ ہو کہ آپ اس سین میں ہیں یا نہیں لیکن یہ جو مثال میں دے رہی ہوں یہ صرف اس لیے کہ آپ اپنے اس احساس کو زندہ کر سکے کہ اگر ایک انسان کے دیکھنے کے احساس سے ہمارے خشوع کی کیفیت میں فرق آ جاتا ہے یا کلاس میں بیٹھنے کے انداز میں فرق آ جاتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا مقام اور عظمت اور بلندی اور مرتبہ یہ سب کتنا عظیم ہے کہ اگر ہم صرف محسوس ہی کریں اس کو تو کتنی زیادہ بہتری ہو سکتی ہے ہمارے عمل میں ہمارے عمل کی کوالٹی اس کی خوبصورتی اس کا حسن کتنا بڑھ سکتا ہے لیکن یہ بات کون ہمیں بتائے یہ بات کون ہمیں یاد دلائے یہ کون ہم سے کرے یہ ہم اپنے آپ کو خود ہی یاد کرا سکتے ہیں نا ہر وقت تو کوئی ہمارے ساتھ لگا ہوا نہیں ہوتا کہ جو ہمیں بتائے تو جب دل میں اللہ کی یاد آئے اور خاص طور پر تنہائی میں جب اللہ کی یاد آئے تو اس وقت خصوصی طور پر اپنے آپ کو اللہ کے قریب محسوس کریں اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی عظمت کو دل میں پوری طرح بٹھائے اور عبادت کی حالت میں اس کی نگرانی کرے یعنی جیسے نماز پڑھ رہے ہیں یا قرآن پڑھ رہے ہیں یا قرآن سن رہے ہیں جیسے وہ ایک جگہ پر آتا ہے نا کہ تین مقامات پر اپنے دل کا جائزہ لو تنہائی کے دوران علم کی مجلسوں میں اور قرآن پڑھتے وقت تو اسی طرح دیگر عبادات کرتے وقت مثلا کسی کی خدمت کرتے وقت کسی کا کام کرتے وقت
कोई भी अपनी ड्यूटी पूरी करते वक्त आप लोग मसलन यहाँ पर अलहुदा में मुख्तलिफ तरह के काम करते हैं और बाज़ औक़ात ऐसा होता है मसलन फोन डेस्क पर ही आप ड्यूटी दे रहे हैं तो कोई भी नहीं देख रहा आपको, सिर्फ अल्लाह देख रहा है। किचन में आप काम कर रहे हैं तो सिर्फ अल्लाह देख रहा है। तो उस वक्त अपने दिल की निगरानी करना जो है इसको मुराकबा कहते हैं। कहा गया है कि शिबली अबुल हुसैन नूरी के पास गए, वो बिल्कुल साकिन बैठे थे, यानी जब वो उनकी मजलिस में गए तो बिल्कुल बेहिस्सो हरकत बैठे हुए थे। शिबली ने उनसे पूछा, आपने ये मुराकबा और सुकून किससे सीखा है, यानी इतनी यकसुई के साथ बैठना कहां से सीखा आपने? कहा, हमारी एक बिल्ली थी उससे सीखा है, जब वो शिकार का इरादा करती तो अपने आप को इस तरह साकिन कर लेती कि उसका एक बाल भी हरकत ना करता, बिल्कुल साकित हो जाती। बोलो प्रैक्टिस करें आप इसको, ऐसे बैठें कि बिल्कुल कुछ भी हरकत ना करे। शाबाश, वेल डन। इंसान को चाहिए कि अमल से पहले भी और अमल के दौरान भी मुराकबा करे कि आया इस अमल का मुहर्रिक नफ्स है या अल्लाह ताला की रजा, इसको अंडरलाइन कर ले, ठीक है? मसलन नमाज पढ़ रहे हैं या कोई और अच्छा काम कर रहे हैं, इस वक्त क्लास में ही बैठे हुए हैं, तो अपने आप से पूछें कि क्यों बैठी, क्या इसलिए कि हमें मजा आ रहा है तो, या ये कि दिल खुश हो रहा है इसलिए बैठे हैं, या अल्लाह को राजी करने के लिए। और ये जो मैंने सुकून की कैफियत बताई है ना, अभी आपसे प्रैक्टिस करें, इसको नमाज में दोहराएं, नमाज में इसका एक्सपीरियंस करें, क्योंकि नमाज ऐन इबादत की हालत होती है। और आप देखेंगे कि जब आपका बदन साकित होगा तो आपके दिल में भी खुशू आने लगेगा। अगर वो अल्लाह ताला के लिए हो तो उसे कर गुजरे, वरना छोड़ दे, और यही इखलास है। यहां मैं थोड़ा सा ये कहूंगी कि छोड़ ना दे बल्कि अपनी इसलाह कर ले, क्योंकि हम किस किस चीज को छोड़ देंगे, इस तरह तो हमारा कोई अमल भी सीधा नहीं, और अगर हम हर चीज छोड़ते ही चले जाएं तो फिर तो कुछ भी बाकी न रहे। तो असल बात यह है कि जहां आप समझें कि खलल आ रहा है, फतूर आ रहा है, वहां रुक जाएं और अपनी निगरानी शुरू कर दें। जैसे आप देखें ना कि घर में आप बच्चों को कहते हैं कि अच्छा आप पढ़ लो या होमवर्क कर लो, या आप उन्हें कुछ समझाने लगते हैं और उन्हें कहते हैं अच्छा तुम इतनी देर में कर लो, और आप किसी और काम में लग जाते, फिर आते हैं देखते तुम कुछ और कर रहे होते, तो आप उन पर नाराज होते हैं कि तुम्हें तो ये कहा था कि ये कर लो, फिर तुम किस काम लग गए। तो इसी तरह इंसान जैसे दूसरे की निगरानी करता है, किसी बच्चे की निगरानी करता है कि वो काम कर रहा है या नहीं, या ठीक कर रहा है या नहीं, तो इसी तरह खुद अपनी भी निगरानी करे कि हम खुद भी कुछ काम ठीक कर रहे हैं या नहीं। हजरत हसन रहमहुल्लाह ने कहा, अल्लाह उस बंदे पर रहम करे जो इरादा करते वक्त अमल पर गौर करे, अगर अल्लाह के लिए हो तो अमल करे और अगर किसी और के लिए तो पीछे हट जाए। मैं कहूंगी कि पीछे ना हट जाए बल्कि अपने इरादे को दुरुस्त कर ले। निगरानी जब कर ही रहे और पता चल जाए कि मिलावट आ रही है, मसलन कभी भी आप देखें कि कोई चीज आप ले रहे हैं, मसलन आपने दूध उंडेलना शुरू किया और अगर जग में पहले से पानी हो तो आप दूध उंडेले तो साथ पानी भी आ जाएगा, और अगर आपको पता चल जाए कि गंदा पानी भी दूध के साथ उंडेल के आ गया है तो आप क्या करेंगे? आप उसको रोक देंगे और पानी अलग फेंक के फिर दूध डालेंगे? ये तो नहीं करेंगे कि दूध छोड़ देंगे। दूध तो जरूरत है आपकी, नेकी का काम करना आपकी जरूरत है, तो आप अपने रवैये की इसलाह कर लेंगे, जहां मिलावट हो रही हो उसको दूर कर देंगे, ना कि काम छोड़ देंगे। दरअसल तो मुराकबा इताअत में है कि वो उसमें मुखलिस हो। मुराकबा किस में? इताअत में है। नाफरमानी में मुराकबा यह है कि तौबा करे। नाफरमानी में मुराकबा यह है कि तौबा करे, नादिम हो और उसको खत्म कर दे। इसी तरह मुबाह में मुराकबा यह है कि अदब की रियायत रखे और नेमतों पर शुक्र अदा करे, क्योंकि कोई नेमत भी ऐसी नहीं कि जिसके लिए शुक्र जरूरी ना हो, क्योंकि कोई नेमत भी ऐसी नहीं कि जिसके लिए शुक्र जरूरी ना हो। ये बात समझ में आ गई? दरअसल तो मुराकबा इताअत में है, यानी कोई भी बंदगी का इबादत का काम करने लगे
तो अपना जायजा एहतिसाब और मुहासबा करें। और नाफरमानी में मुराकबा क्या है? कि गलत काम हो तो तौबा कर लें। ये तौबा क्या होती? पलट आए, नादिम हो। मुबाह में मुराकबा क्या है? यानी एक चीज है, हराम नहीं है, हलाल है, लेकिन ज्यादा उसका करना पसंदीदा नहीं। अदब की रियायत रखे और नेमतों पर शुक्र अदा करे। यानी वैसे खाना पीना है, मुबाह है, अगर हलाल खा रहे तो इबादत है, क्योंकि कोई नेमत भी ऐसी नहीं कि जिसके लिए शुक्र जरूरी ना हो। हजरत वाहब बिन मुनब्बह ने आले दाऊद की हिकमत में कहा, अकलमंद पर लाजिम है कि चार औकात से गाफिल ना हो। एक को इनसर्कल कर ले, एक घड़ी में अपने रब से हम कलाम हो, कोई वक्त मुकरर करे, जैसे नमाज तो है ही लेकिन उसके अलावा भी जब आप तन्हाई में हो। एक में अपने नफ्स का मुहासबा करे, अपनी गलतियों का जायजा ले। एक घड़ी ऐसे दोस्तों के पास गुजारे जो उसको उसके ऐब बताएं और उसके नफ्स की खामियों से उसे मुत्तले करें। है कोई आपका ऐसा दोस्त? मेरा ख्याल हम तो किसी ऐसे शख्स को दोस्त ही ना बनाएं जो हमें हमारी गलती बताए, उससे नाराज हो जाए और बोलना चालना भी छोड़ दे, है ना, कुट्टी कर ले उससे, क्योंकि ऐसे लोग हमें अच्छे नहीं लगते जो हमारी गलती बताए हमको। और एक घड़ी में हलाल लज्जतों से इस्तेफादा और हराम से परहेज करे, यानी दुनिया की मुबाह चीजों से फायदा उठाए। और ये घड़ी पहली तमाम घड़ियों की मुआविन है, यानी पिछले जितने भी काम हैं उन कामों में खूबसूरती लाने के लिए जरूरी है कि इंसान क्या करे, अपने नफ्स को राहत देने के लिए हलाल लज्जत से फायदा उठाए। और इसी से कुव्वत ज्यादा होती है। और ये वो घड़ी है जिसमें वो खाने पीने में मशगूल होता है और खाने पीने के साथ बातचीत भी हो जाती है घर वालों के साथ या जिसके साथ भी आप खाना खाए। आदमी को चाहिए कि जिक्र और फिक्र से खाते पीते वक्त भी गाफिल ना रहे, कि वो ताम जिसे खा रहा है इसमें भी बहुत से अजायबात हैं। मसलन अगर आप खाना खा रहे हैं तो आप देखिए कि क्या खा रहे हैं। मिसाल के तौर पर आप फ्रूट्स खा रहे हैं तो फ्रूट में आप अंगूर खा रहे हैं या जैतून खा रहे हैं या इसी तरह की कुछ और नेमतें खा रहे हैं, तो अल्लाह ताला कुरान पाक में क्या फरमाते हैं, वहुवल्लज़ी अनशा जन्नात मारूशातिन वगैर मारूशातिन والنخل والزرع مختلفا اكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه। तो क्या ये अजायबात नहीं है? एक ही तरह का फल, मसलन ऑरेंजेस, कितनी किस्में, कितनी वैरायटी, कितने साइज़, कितने उसके रंग, कोई छोटे कोई बड़े, कोई खट्टे कोई मीठे, कोई रेड कोई ऑरेंज कोई येलो। और उसमें भी फिर आप देखें मजीद अगर सिट्रस फ्रूट को शामिल कर लें तो कितनी किस्में हो जाती। फिर इसी तरह अनार, जैतून के अगर आप रंग देखें, उनके साइजेस देखें, अंगूर को आप देखें, अमूमन पाकिस्तान में अंगूर एक या दो किस्म का होता है लेकिन अगर आप सर्च करें तो अंगूर की कई किस्में हैं। तो ये दरअसल क्या है सब? ये अल्लाह के अजायबात में से है। कभी आपने गौर किया कि गंदम का दाना कैसा है, बाजरे का कैसा है, चना कैसा है, दालें कैसी हैं? इन सबको सामने रख लें, क्या अल्लाह ताला ये नहीं कर सकते थे बस एक गंदम ही उगा देते और लो पकाओ रोटी और खाओ? लेकिन उसने दालों की इतनी किस्में जो रखी हैं वो किस लिए रखी? कोई लाल है, कोई पीली है, कोई सब्ज है, कोई काली है, कोई कैसी है? फिर चने के अंदर कितनी किस्में, कोई ग्रीन है, कोई व्हाइट है, कोई ब्लैक है, ये क्या उसके अजायबात नहीं है? कहने को नाम एक ही है चना, लेकिन साइज और उसके कलर और उसकी तासीर तक में भी फर्क है। क्या कुछ अल्लाह ने बनाया, क्या कुछ उसने रखा है हमारे लिए। तो इन चीजों में गौर व फिक्र करना जो है ये भी इबादत है। अगर वो इनमें गौर करे तो ये बात आजा के बहुत से अमाल से अफजल है। यानी खाने पीने में अगर गौर व फिक्र करके नेमतों का शुक्र अदा करे तो ये भी एक अफजल इबादत बन जाता है। वैसे भी आप देखे ना अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं कि लोगो हलाल और तैयब खाओ अगर तुम उसी की इबादत करते हो, जैसे सूरत अल बकरा की आयत नंबर है 172, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम वश्कुरू लिल्लाहि
इन कुन तुम इयाहु ताबुदून, ऐ ईमान वालो खाओ तैयबात में से जो हमने तुमको रिस्क दिया है और अल्लाह का शुक्र अदा करो अगर तुम उसी की इबादत करते हो। तो इससे क्या पता चलता है कि तैयबात में से खाकर शुक्र अदा करना भी इबादत है। और शुक्र कब अदा होता है? जब इंसान नेमत की कदर करता है। नेमत की कदर कब करता है? जब उसका फायदा पता होता है या उसे एंजॉय कर रहा होता है। अब बजाहिर खाने को दो लोग खाना खा रहे होंगे, लेकिन दोनों के दिल की कैफियत फर्क होगी, दोनों के शुक्र की कैफियत फर्क होगी, दोनों के उसी खाने को देखने की नजर में फर्क होगा। तो वो जो फर्क है निगाह का, सोच का, दिल का, वो उसको दरअसल इबादत बना रहा है, अगर उस वक्त भी इंसान अल्लाह की याद से गाफिल नहीं था। फिर ये लिखते हैं अमल के बाद मुहासबा। अल्लाह ताला ने फरमाया है या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वल्तन्ज़ुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़द, ऐ ईमान वालों अल्लाह से डरो और चाहिए कि हर आदमी इस पर गौर करे जो उसने कल के लिए आगे भेजा है। ये दरअसल मुहासबे की तरफ इशारा है, यानी उस पर गौर करे जो उसने कल के लिए आगे भेजा है, यानी जो कुछ हम अमल कर रहे हैं वो आगे भेजते चले जा रहे हैं, जमा करा रहे हैं। तो ये क्या है? मुहासबा। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने कहा हिसाब लिए जाने से पहले पहले अपने नफ्सों का मुहासबा करो। हजरत हसन ने कहा मोमिन अपने नफ्स पर निगरानी करने वाला है, मोमिन अपने नफ्स पर निगरानी करने वाला है, वो अपने नफ्स से हिसाब लेता है। और कहा मोमिन के सामने नागहानी तौर पर यानी अचानक कोई चीज आ जाती है, वो उसे पसंद आती है और कहता है खुदा की कसम मैं तुझे चाहता हूँ और तू मेरी जरूरत है, लेकिन तुझे हासिल करने का मेरे पास कोई हीला नहीं है, तेरा हासिल करना बहुत दूर हो गया है, मेरे और तेरे दरमियान रुकावट डाल दी गई है। और फिर कोई कोताही उससे हो जाती है तो वो होश में आ जाता है और कहता है मैंने इससे क्या हासिल करना चाहा, मेरा और इसका क्या ताल्लुक, मैं इंशाल्लाह इसकी तरफ कभी रुजू नहीं करूंगा। यानी किस तरह अपना हिसाब करेगा, जिस तरह के जुमले लिखे हुए, यानी ऐसी बातें करके। क्योंकि बाज़ुकात इंसान को ऐसी चीज पसंद आ जाती है जो अल्लाह को पसंद नहीं, जिसका हासिल करना उसके लिए दुरुस्त नहीं, तो फिर वो जब गौर व फिक्र करता है, कुरान पाक में आता है ना इज़ा मस्सहुम ताइफ़ुम मिनश शैतानी तज़क्करू, कि उन्हें कोई शैतानी ख्याल भी आता है तो वो होश में आ जाते हैं, तज़क्करू फ़इज़ा हुम मुबसिरून, तो वो देखने लग जाते हैं, उनको अच्छे बुरे का फर्क नजर आने लगता है और फिर उसके मुताबिक वो अमल करते हैं। मोमिन एक ऐसी कौम है जिनको कुरान ने कैद कर रखा है। यानी आप कोई गलत काम करने लगते हैं तो फिर क्या होता है, उधर से कुरान की आयतें उसी तरह की आ जाती हैं जो आप गलती कर रहे होते हैं। कभी आपके साथ हुआ ऐसे? इधर आप कुछ गड़बड़ करते हैं और उधर वैसी आयतें आ जाती हैं और ऐसे लगता है जैसे किसी ने आपकी चोरी पकड़ ली हो। ये अलग बात है कि फिर बाज़ुकत हम उसे मानना नहीं चाहते, ये कबूल नहीं करना चाहते, हम उसको भी टाल मटोल कर रहे थे, नहीं नहीं ये मेरे बारे में नहीं है, ये बस इसका ये मतलब भी निकलता और वो भी निकलता है। मोमिन एक ऐसी कौम है जिनको कुरान ने कैद कर रखा है और उनके और उनकी हलाकत के दरमियान हायल हो चुका है। मोमिन दुनिया में दीन का कैदी है, वो अपनी गर्दन आजाद कराने की कोशिश नहीं करता, यानी दीन से नहीं भागता, न किसी चीज से बेखौफ होता है, यहां तक कि अल्लाह से जा मिले। वो जानता है कि उसे अपने कान, आंख, जबान और आजा के सिलसिले में पाबंद किया गया है और उन सब के बारे में पूछा जाएगा। इन्ना समा वल बसर वल फुआदा कुल्लु उलाइका काना अन्हु मसूला, शुरू दिन में एक ऐसा वक्त लाजमी तौर पर होना चाहिए जिसमें इंसान अपने नफ्स से शर्त करे कि मैं फुला काम करूंगा और फुला काम नहीं करूंगा। और माशाल्लाह कुछ लोग तो आप में से ऐसे हैं कि जो लिख भी लेते हैं कि क्या क्या उनको करना और क्या नहीं करना। इसी तरह आखिर दिन में भी कोई वक्त रखे जिसमें अपने नफ्स से मुतालबा करे और जो कुछ वो दिन में कर चुका है उसका हिसाब ले, खासतौर पर रात को सोने से पहले या उससे पहले, जैसा कि ताजिर लोग अपने शरीके कार से हिसाब करते हैं, यानी जो बिजनेस की क्लोजिंग करते हैं तो वो सब देखते हैं कि कितनी सेल हुई, क्या फायदा हुआ, क्या नुकसान हुआ। और अगर किसी बिजनेस पे किसी और को मुकर्रर कर रखा है तो उनसे वो पूरा
हिसाब लेते हैं कि अच्छा आज बताओ आज के दिन में क्या किया और क्या नहीं किया, क्या बिका और क्या नहीं बिका, फायदा हुआ या नुकसान हुआ। और हिसाब का मतलब यह है कि अपना सरमाया और मुनाफा और खसारा देखे, यानी उसका कैपिटल क्या था, प्रॉफिट क्या हुआ, कितना लॉस में गया, ताकि उसे नफा और नुकसान का पता चले। दीन में असल सरमाया फराइज हैं, नवाफिल और फजाइल मुनाफा है, और गुनाह खसारा। पहले अपने नफ्स से फराइज का हिसाब करे, और अगर वो गुनाह का इर्तिकाब कर चुका हो तो उसे सजा दे, ताकि जो कमी हुई है वो पूरी हो जाए, यानी दुनिया में हिसाब हो जाए। कहा गया है कि तौबा बिन सम्मा रिक्का का बाशिंदा अपने नफ्स से रोजाना हिसाब लेता था। एक दिन उसने हिसाब किया तो वो 60 साल का हो चुका था। उसने अपने सालों के दिन गिने तो वो 21,500 दिन हुए। वो चीख पड़ा और कहा, हाय अफसोस, अगर मुझसे एक दिन का एक भी गुनाह हुआ तो मैं अल्लाह के सामने 21,500 गुनाह लेकर जाऊंगा, हालांकि हर रोज कई गुनाह हो जाते हैं। फिर बेहोश होकर गिर पड़ा और फौत हो गया। उस वक्त लोगों ने एक गायबाना आवाज सुनी, जन्नतुल फिरदौस की दौड़ कैसी अच्छी रही। यानी ये जो एहसास नदामत है और अपने गुनाहों को मान लेना और उन पर शर्मिंदा होना और उन पर डरना अल्लाह से, ये इंसान की बख्शिश का जरिया बन जाता है। इसी तरह हर आदमी को चाहिए कि अपने नफ्स से एक एक सांस का हिसाब ले, जैसे इस शख्स ने अपने नफ्स का हिसाब लिया। कैसे उसने काउंट किए कि इतने साल इतने दिन बने और इतने दिन में इतने गुनाह बने, ये हिसाब किताब हुआ ना, जमा तफरीक हुई ना। अपने नफ्स से एक एक सांस का हिसाब ले, यानी अपने औकात का ले, घंटों का ले, घंटों के फिर आगे मिनट्स का ले, कि मैंने इनको किस काम में लगाया। और हर वक्त दिल और आजा के गुनाहों का ख्याल रखे। अगर इंसान हर गुनाह के बाद एक पत्थर अपने घर में फेंकने लगे तो थोड़ी ही मुद्दत में उसका घर पत्थरों से भर जाए, लेकिन वो गुनाहों को भूल जाता है, हालांकि वो साबित है, अहसाहुल्लाहु व नसूहु, अल्लाह ने उनको गिन रखा है और वो उसको भूल चुके हैं। यानी हम गुनाह करते हैं और भूल जाते हैं, गुनाह करते हैं और भूल जाते हैं, तो वो भी याद नहीं रहती, लेकिन क्या अल्लाह ताला भी भूल जाते हैं? हाँ, हरगिज नहीं। जिन गुनाहों को हम भूल चुके हैं, कभी आप अपने माजी की तरफ पलट कर देखें, कुरान पढ़ने के बाद आपको अपने पिछली जिंदगी के कितने ही काम गलत नजर आए होंगे। उन गलत नजर आने वाले कामों में जरा सा आप गौर कीजिए कि कितने याद हैं आपको, मेजोरिटी तो याद भी नहीं। तो हमें दुआ मांगते रहना चाहिए ना, अस्तग़फिरुका लिमा आलमु वलिमा ला आलमु, कि ए अल्लाह, मैं उन गुनाहों की भी माफी चाहता हूँ जिनको मैं जानता हूँ, और उनकी भी जो मैं नहीं जानता। फिर है नफ्स की गोशमाली। गोशमाली कहते हैं शामत, मरम्मत करना, यानी अपने आप की खुद डांट डपट करना। जब मुरीद अपने नफ्स का मुहासबा करे और उसकी कोताही देख कर उसे छोड़ देने के इरादे पर इत्तफाक करे, तो गुनाह करना उसके लिए आसान और छोड़ना मुश्किल हो जाएगा। उसे चाहिए कि लग्जिश होने की सूरत में अपने नफ्स को जायज सजा भी दे, जैसे कि अपने बाल बच्चे को मुनासिब सजा देता है। यानी जिस तरह अपने बच्चों को हम सजा देते हैं गलत काम करने पर, या उनके कोई इनाम बंद कर देते हैं, या उनको जो कुछ हमने देना होता है वो रोक देते हैं, इसी तरह अपने नफ्स का भी हिसाब करे और नफ्स को भी एक बच्चे की तरह ट्रीट करते हुए उसे भी सजा दे। क्योंकि अगर हम बच्चों की गलती देखते हैं और उन्हें सजा नहीं देते और उनको पूछते नहीं है या मुहासबा नहीं करते, तो अपनी गलती में पक्के होते चले जाते हैं। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि आप अपने बाग की तरफ निकले, वापस आए तो लोग असर की नमाज पढ़ चुके थे। आपने कहा, मैं अपने बाग की तरफ निकला और वापस आया तो लोग नमाज पढ़ चुके, मेरा ये बाग मिस्कीनों पर सदका है। गोया उन्होंने अपना हिसाब इस तरह किया। कितनी चीजें हैं जिनकी वजह से हमारी नमाजें लेट हो जाती हैं या हम पढ़ते ही नहीं है सिरे से। तो हम उस वक्त अपना हिसाब कैसे करते हैं, हम मुहासबा कैसा करते हैं? लईस ने कहा, उनकी जमात जाती रही थी, न कि असल नमाज। नमाज का तो वक्त था अभी, लेकिन जमात नहीं थी। और यह भी रिवायत है कि आप किसी काम में मशगूल हुए और मगरिब की नमाज को इतनी देर हो गई कि दो सितारे निकल आए, फिर आपने नमाज पढ़ी और दो गुलाम आजाद किए। यह है नफ्स का हिसाब करना, साथ साथ अपने ऊपर जुर्माना आयद करके साथ साथ सफाई करना। और अगर दो गुलाम पास ना हो तो खूब खूब रोना, जो भी सदका खैरात इंसान कर सके वो करे।
यानी ये तो नहीं ना कि आप एक गलत काम करें या काम करें ना और फिर आप समझे कि वो बस ठीक है हो गया कोई बात नहीं फिर क्या हुआ, नहीं वो तो लिखा गया, अगर नमाज छूटी तो लिखी गई। पिछली जिंदगी में जो नमाजें हमसे छूटी हैं या और भी जो गुनाह हमने किए हैं जो कोताहियां हमने की हैं उन पर हम अपने आप को खुद सजा देने वाले बने। बयान किया गया है कि हजरत तमीम दारी रजी अल्लाह अन्ह एक रात सो गए और तहज्जुद की नमाज न पढ़ सके तो आप साल भर तक क्याम करते रहे, रात भर न सोते, इस तरह नफ्स को पूरी बुरी सजा दी। अब जाहिर है कि उनका तो दर्जा और मकाम बुलंद था, वो ऐसी सजा दे सकते थे, लेकिन किसी दर्जे पर हमें भी अपने नफ्स को पकड़ना चाहिए और सजा देनी चाहिए, उससे कोई एक्स्ट्रा काम लेना चाहिए और अपनी कोई राहत और आराम कुर्बान करना चाहिए। हजरत हसान बिन सिनान एक बाला खाने के पास से गुजरे और कहा यह कब तामीर हुआ था, फिर अपने नफ्स की तरफ मुतवज्जे और कहा तू वो बातें पूछता है जिनसे तेरा कोई मतलब नहीं, मैं तुझे एक साल के रोजों की सजा दूंगा। फिर आपने साल भर रोजे रखे। असल में ये बातें शायद हमारी तो अकल में भी ना आए और समझे भी ना, उन लोगों का दरअसल मेयार बड़ा था। अच्छा हमारे अमूमन सवाल क्या होते हैं, इसने क्या पहना हुआ है, ये कहाँ से लिया, कितने का आया, उस दुकान से इतने का आता है, और इसी तरह की बेकार चीजों में हम अपना वक्त जाया कर देते हैं। याद रहे अपने आप को नाजायज सजाएं देना हराम है, यानी ऐसी सजा नहीं देनी चाहिए जो गुनाह में आती हो। इसकी मिसाल वो वाकया जो बनी इसराइल के एक आदमी के मुतल्लिक बयान किया जाता है कि उसने एक औरत की रान पर हाथ रख दिया तो उसने हाथ को आग में जला डाला, ये नहीं करना चाहिए। इसी तरह एक और आदमी के मुतल्लिक बयान किया जाता है कि उसने एक औरत के पास जाने के लिए कदम उठाया, फिर सोचा ये मैं क्या करने लगा हूं, फिर जब उसने अपने पाँव को लौटाने का इरादा किया तो कहा ऐसा नहीं हो सकता, जो पाँव अल्लाह की नाफरमानी के लिए निकला वो मेरे साथ वापस नहीं जाएगा, तो उसने पाँव काट दिया। ऐसा करना हराम है, ये गुनाह है, इस तरह की सजा आपने आपको नहीं दे सकते। पिछली दफा आप में से किसी ने सवाल किया था ना कि अपने आप को सजा देना तो गलत बात है, तो फिर किस तरह नफ्स का मुहासबा किया जाए, तो यहां इन्होंने फर्क वाजे कर दिया है कि किस तरह नफ्स की गोशमाली की जाए। एक और आदमी ने एक औरत को देखा तो उसने अपनी आंख निकाल दी। हमारी शरीयत में ये सब चीजें हराम है, उनकी शरीयत में जायज थी, हमारे लिए ये जरूरी है कि हत्तुल इम्कान गुनाहों से बचें और कोई गलती हो जाए तो सिद्ध के दिल से तौबा करें। अब हो सकता है कि आपको एक उनकी शरीयत में क्यों हलाल थी, तो बात यह है कि उनकी शरीयत में कुछ चीजें जो हैं वो हराम की गई थी उनकी गलतियों की वजह से, उनको सजा के तौर पर। मिसाल के तौर पर आप देखें कि सूरत अल-अनाम में ये आयत नंबर है 146 وَعَلَلَّذِينَ هَادُوا حَرَّمْنَا كُلَّ ذِي زُفُرْ اور یہودیوں پر ہم نے ہر طرح کے ناخن والے جانور حرام کر دیئے تھے وَمِنَ الْبَقَرِ وَالْغَنَمِ اور گائے اور بکریاں حَرَّمْنَا عَلَيْهِمْ شُحُومَهُمَا ان دونوں کی چربیاں ہم نے ان پر حرام کر دی اب ہمارے لیے یہ حلال ہیں اِلَّا مَا حَمَلَتْ زُهُورُهُمَا مگر جو ان کی پیٹھوں پر لگ جائیں اول حوایا یا آنتوں میں ہوں او مختلط بعظم یا ہڈی کے اندر मिली हुई हो, यानी हड्डी से निकालना तो चर्बी को मुश्किल होता है। ذَلِكَ جَزَيْنَاهُمْ بِبَغْيِهِمْ ये सजा हमने उनको दी उनकी सरकशी की वजह से। وَإِنَّا لَصَادِقُونَ बेशक हम सच्चे हैं। तो उनके गुनाहों की वजह से और उनकी नाफरमानियों की वजह से, उनकी नाफरमानियां क्या थी, उन्होंने अल्लाह के पैगम्बरों को कत्ल किया, नाहक जुल्म किया, सूद खाया जबकि अल्लाह ताला ने उनके ऊपर हराम करार दिया था, और भी बहुत से उनके जरायम थे, हालांकि वो उस वक्त के मुसलमान थे जैसे आजकल के मुसलमान हर तरह का गलत काम कर रहे हैं। और आपने देखा होगा कि इस वक्त भी दुनिया में बहुत अमीर तरीन मुसलमान ममालिक सूद जैसी लानत की वजह से किस तरह दिनों के अंदर उनका डिक्लाइन और फॉल हुआ है कि अकल जो है वो दंग रह गई। तो क्यों हुआ ये सब कुछ, क्योंकि उसकी बुनियाद सूद पर थी, हराम पर थी, गलत कारियों पर थी। तो जब एक इंसान गलत काम करता है तो वक्ती तौर पर अगर वो बहुत फलता फूलता भी है तो अल्लाह ताला उसको फूलने नहीं देता। यमहकुल्लाहु रिबा व युर्बिस सदकात, अल्लाह ताला उसको मिटा देता है। तो इसी तरह
हम लोग भी अगर गलत काम करें और तौबा ना करें, इस्तगफार ना करें, तो बाज़ नेमतों से महरूम कर दिए जाते हैं। इससे पहले कि अल्लाह ताला की तरफ से कोई सजा आए, इंसान से अगर गलत काम हो जाए तो खुद अपना मुहासबा करे कि मैंने ये गलती क्यों की, और अगर गलती की तो मैं तौबा कैसे करूं, और तौबा के साथ मैं कौन सा नेक अमल करूं कि जिसकी वजह से इस गलती की सफाई हो जाए। ये लिखते हैं कि हमारे मजहब वाले बाज आदमी भी इन्हीं की राह पर चल निकले, उनको उस पर जहालत आमादा करती। जैसा कि गजवान जाहिद से बयान किया गया कि उन्होंने एक औरत को देखा तो अपनी आंख पर जोर से थप्पड़ मारा कि आंख फूट गई, तो ये नहीं कर सकते। बास के मुतालिक बयान किया गया कि वो जुम्बी हो गया और सख्त सर्दी थी, उसके नफ्स ने गुसल में तवक्कुफ किया कि दिल ना चाहा नहाने को, तो उसने कसम खाई कि गोदड़ी समेत गुसल करेगा, ना उसे उतारेगा ना नचोड़ेगा। गोदड़ी से मुराद जो कपड़े ऊपर जैसे जैकेट वगैरह पहनी होती, और गोदड़ी खासी वजनी थी। उस जमाने में ना रुई के बना लेते थे, जैसे लिहाफ होते ना, तो इसी तरह के कपड़े भी बना लेते, 9 सेर से भी ज्यादा, 9 किलो से भी ज्यादा। और ये सब कुछ जहालत की वजह से, क्योंकि इंसान को अपने नफ्स में इस तरह के तसर्रुफ करने का कोई हक नहीं। ये लिखते हैं कि मैंने अपनी किताब तलबीस इबलीस, इब्नुल कय्यिम अलजौज़ी की किताब है, यानी इबलीस किस तरह चीजों को मुख्तलत कर देता है, यानी मिक्सअप कर देता है, यानी इन्हीं की अपनी किताब इब्नुल जौज़ी की, जाहिल सूफिया के ऐसे बहुत से वाकयात बयान किए हैं। जाहिल सूफिया के ऐसे बहुत से वाकयात बयान किए, तो इससे आप उम्मीद है कि आपको ये बात समझ आ गई होगी कि नफ्स को सजा देने में क्या जायज और क्या नाजायज है। यानी सजा में आप मसलन अपने ऊपर सदका वाजिब कर सकते हैं, रोजा कर सकते हैं, एक्स्ट्रा नवाफिल कर सकते हैं, कोई पसंदीदा तरीन चीज अपनी खाने की अपने ऊपर हराम कर सकते हैं। मसलन आपको आइसक्रीम खाने का शौक है तो आप वो ना खाएं, चॉकलेट खाने के आदी है तो वो ना खाएं, या इसी तरह की और चीजें। तो आप देखेंगे कि जब आप खुद जिस दिन कामयाब हो गए अपने नफ्स को खुद कंट्रोल करने पर, रोकने पर, वही दिन आपकी कामयाबी का दिन है, और यही से फायदा होगा। मेरे ख्याल है कि आज के लिए इतना ही काफी है ताकि आप कुछ सवाल जवाब कर सके, और फिर उसके बाद इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम हम मुजाहिदा और मुआतबा कर लेंगे। चलिए, सवाल या कमेंट्स, जरूरी नहीं कि सवाल, कमेंट्स भी कर सकते हैं। तो मैंने एक बात चेक की, ये पेज नंबर 549 पर सेकंड पैराग्राफ में कि उन्होंने अपने सेल्फ एनालिसिस किया और इतने दिन काउंट किए और इतने गुनाह, इधर लिखा है कि वो बेहोश हो गए और फिर लोगों ने जब बाद में उनकी इस तरह से सुना कि जन्नत अल-फिरदौस की दौड़ कैसी अच्छी रही, तो ये सोच रही थी कि हमारे भी इतने ज्यादा गुनाह हो, हमें से कोई बेहोश ही नहीं हो। पता नहीं उनको कैसे वो इतनी पीक पर गए थे, उनकी फीलिंग्स, मैं सोच रही हमारे अंदर इतनी ज्यादा ऐसी अच्छी फीलिंग्स कैसे आ सकती है। असल में हमारे ऊपर इतनी लेयर्स चढ़ी हुई हैं, इतने पर्दे हैं गुनाहों के कि हम हकीकत को देख नहीं पा रहे, अंजाम हमें सामने नजर नहीं आ रहा। जन्नत और जहन्नम जो है ना, वो हमारे एक बस धुंधलाहट सी है, कुछ ख्याल है, तसव्वुर है। इन्हीं के बास किताबों में लिखा था आखिरत का तसव्वुर, तसव्वुर आखिरत, एक किताब में मैंने पढ़ा तसव्वुर आखिरत, तो मैंने कहा कि तसव्वुर, तसव्वुर तो ख्याल को कहते हैं, तो ख्याली चीज यानी कि जिसकी कोई तस्वीर है, हकीकत नहीं। तो मुसलमान तो अकीदा आखिरत कहते हैं, तसव्वुर आखिरत नहीं कहते। तो वो इस तरह की अनकॉन्शियसली टर्मिनोलॉजी भी हम इस्लामियात की किताबों में इस तरह की पढ़ते हैं कि जिसमें बस आखिरत हमारा एक तसव्वुर ही है, एक इमेजिनेशन ही है, रियलिटी नहीं, हम उसको विजुअलाइज नहीं कर सकते। यही वजह है कि ना हमें अपने गुनाहों से डर लगता है, ना उनके मुहासबे की फिक्र है, ये तो सोच में ही नहीं आता कि कोई पूछ भी होगी हमसे। हालांकि अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह वलतंज़ुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़द वत्तक़ुल्लाह, इसके बाद फिर वत्तक़ुल्लाह आता है, अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो। और हर शख्स को चाहिए, नफ्सुन, हर शख्स, कोई भी शख्स, कि वो देखे, अपना हिसाब करे, कल के लिए क्या भेजा है, कल के लिए क्या जमा किया। दुनिया में तो हम अपने बैंकों की स्टेटमेंट जरूर गौर से देखते हैं कि कितना बाकी है, कल बुढ़ापे के लिए क्या जमा है हमारे पास, लेकिन आखिरत के लिए हम में से कितने लोग सोचते हैं ऐसे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट। अच्छा, लिखा है तो कुफारा देने के लिए, खुद को सजा देने के लिए करो। तो मैं खुद को कहती हूँ कि आसमान के तुमने ये काम किया ना, तो मैं तुम्हें जो मुझे पसंद होती है चीज़ में वो तुम्हें पीट के दूंगी ना, यानी कि खुद को शाबाश देने के लिए, इनकरेज करने के लिए, तो क्या ये भी सही है?
बिल्कुल सही है, अपने आप को ट्रीट भी देनी चाहिए अच्छा काम करने पर, और इसी तरह सजा भी देनी चाहिए। सिर्फ ट्रीट ना दिया करें, जब कोई काम ना करें तो फिर सजा भी दिया करें। जी नेक्स्ट। चाचा मैं ये बात कहना चाहती हूँ कि हम लोगों ने तो अपने नफ्स को दोस्त बनाया हुआ है ना, हम मतलब उसकी बुराई पे भी खुश है, उसको मतलब जिस तरह दोस्त की हम लोग गलती पे भी मतलब उसे टोकते नहीं है हम लोग, और उसको मतलब कवर अप कर जाते हैं। दोस्त की तो गलती नजर ही नहीं आती जी। तो मैंने ऐसा सोचा कि मुझे अब अपने नफ्स की मतलब थोड़ी सी स्ट्रिक्टनेस करनी है अपने नफ्स के साथ, और एक टाइट रवैया रखना है ताकि वो सही हो नफ्स, जैसे मतलब पिछले लोगों का था, उन्होंने जैसे उनका ईमान का लेवल था, ताकि हमारा भी उतना ईमान का लेवल हो जाए। जी इंशाल्लाह, आपने सही समझा कि हम सबको अपना हिसाब करना है खुद, मुराकबा इसी का नाम है। अभी पिछले लेसन में हमने पढ़ा था कि अपना मुहासबा करें और तन्हाई में बैठें, तो इससे ना मैं हॉस्टल आई हूँ, तो हमारी बच्चे ऐसे क्या के उन्होंने 15 मिनट्स हमारे लिए रखे मॉर्निंग टाइम में, कि हम तमाम स्टूडेंट्स जो है ना वो बैठ के अपना मुहासबा करें तन्हाई में, तो इससे बहुत फायदा होता है। कल से हमारी ये रूटीन स्टार्ट हुई है, तो इससे हम ये होते हैं कि अपनी प्लानिंग कर लेते हैं कि आने वाले दिन में अब हमने क्या करना है, सारे दिन में कौन कौन से काम करने हैं, और जो पिछला दिन गुजरा है उसमें हमने कौन से काम कर लिए और कौन से काम नहीं किए, और नहीं हुए तो क्यों नहीं हुए, क्या रीजन है। तो इससे बहुत ज्यादा अल्हम्दुलिल्लाह फायदा हुआ है। और उस वक्त ये है कि कोई किसी को सलाम ना करे, कोई किसी को देखे नहीं, कोई कुछ नहीं, हर एक खामोशी और संजीदगी के साथ बैठकर खामोशी में हिसाब किताब करे। आपने देखा कि जब आप पैसे गिन रहे होते हैं तो आपको खामोशी चाहिए होती है ना, अगर आप कभी कुछ पैसे गिने या कोई भी काउंटिंग करे, सिर्फ पैसे नहीं कोई भी काउंटिंग करे, और बीच में कोई आके अस्सलाम वालेकुम, तो उस वक्त आपको गुस्सा आता है कि तुम देख नहीं रहे कि मैं क्या कर रहा हूँ, तो सिर्फ इशारे से, क्योंकि होता ही कि इंसान भूल जाता है। तो इसी तरह अगर अपना हिसाब करना हो तो उस वक्त भी खामोशी चाहिए। और इसमें ये था ना कि अपना मुहासबा करें, अपने आप को सजा दें, तो पहले मैं तहज्जुद के लिए मैंने सोचा मैं पढ़ूंगी, तो ना कभी ये होता था कि मैं कभी उठ जाती थी और कभी आँख नहीं खोल देती, तो एक दफा फिर मैं ऐसे क्या मैंने कहा मैं ना एक महीने की ना नजर मानती हूँ ना कि तहज्जुद पढ़ूंगी, आप मुझसे राजी हो जाएं, ताकि इससे ये होगा कि ना मैंने सोचा कि ना रूटीन बन जाएगी ना, जब आहिस्ता आहिस्ता एक महीने पढ़ने से फिर इंशाल्लाह फिर आगे नेक्स्ट पे नजर मारने से ये होता था कि आप उठना ही है, वादा हो गया ना एक तरफ। अल्हम्दुलिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आज टॉपिक के शुरू में जो डिस्कशन हो रही थी ना, नमाज या कोई भी इबादत करते हुए आपकी जो कॉन्सेंट्रेशन है उसके लिए आपने दो तरह की चीजें बताई थी कि विजुलाइज करना होता है कि या मुझे अल्लाह देख रहा है या मैं अल्लाह को देख रही हूँ। तो ये जो दो कैफियात हैं इनमें से मैंने ये पता करना था कि जैसे बड़ा मुझे मुश्किल हो जाता है कई दफा कि अगर मैं ये सोचूं कि मैं अल्लाह को देख रही हूँ तो मुझे समझ नहीं आती कि मैं तसव्वुर में लाऊं क्या, मतलब क्या तसव्वुर में आए, किस तरह कॉन्सेंट्रेट करूं। जैसे अल्लाह का तसव्वुर लाती खाना काबा आने लगता है, नमाज में अब होता है कि जैसे खाना काबा देख रही हूँ और उसी पे कॉन्सेंट्रेशन, लेकिन अगर मैं ये सोचूं कि मुझे अल्लाह दिख रहा है तो मेरे लिए वो फीलिंग ज्यादा इजी होती है, जैसे फीलिंग होती है कि फरिश्ते लिख रहे हैं और देख रहे हैं और पैगाम पहुंचाएंगे अल्लाह को और अल्लाह भी देख रहे हैं, तो वो मुझे ज्यादा बेहतर लगता है कॉन्सेंट्रेट करना। तो आप मुझे ये बताएं कि कौन सी फीलिंग ज्यादा अफजल है ताकि उसी चीज पे ज्यादा हम लोग कॉन्सेंट्रेट करें। अफजल तो ये है कि अल्लाह को देखना, लेकिन ये कि हर एक अपने तसव्वुर की आंख से ही देख सकता है ना, और कुरान पाक में आता है अल्लाह नूर समावाति वल अर्द, तो वो एक रोशनी का तसव्वुर ही हो सकता है, इससे आगे उसको पर्सोनिफाई नहीं कर सकते। मतलब बेहतर यही है कि हम ये सोचें कि अल्लाह को हम देख रहे हैं। जी बेहतर तो यही है, लेकिन ये कि अगर ये ना हो तो जो कैफियत आपको खुशू में इजाफा करती है आपके लिए वही बेहतर है। मतलब मेरा जाती एक्सपीरियंस ये है कि अगर मैं ये फील करूं कि मुझे अल्लाह देख रहा है तो अच्छी बात है, काफी अजीब सी कब कभी आने लगती है कि अच्छा मैं बिल्कुल सीधी हो जाऊं और स्ट्रेट खड़ी हो जाऊं और इधर तो ना देखूं, मुझे पता है कि अल्लाह देख रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह गुड, जो आपके एहसास में बेहतर है वही बेहतर है फिर आपके लिए, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सासे जो मराकबा महासबा और कैथारसिस से मुझे समझ आया कि वही शख्स मराकबा महासबा कैथारसिस करता है जो अल्लाह से मोहब्बत रखता है, जो अल्लाह से खौफ खाता है, जिसके अंदर अलार्म फिक्स होता है, जैसे ही वो कोई गलती करता है वो फौरन रिपेंट करता है, उसको पता चलना शुरू हो जाता है कि यहाँ मैंने मिस्टेक कर दी है। अब बात ये है कि हम महासबा या मराकबा किस चीज का करें,
क्या अपने जिस्म का या अपने सोल का। और जो बात मुझे समझ आती है और मैं आपसे गाइडेंस लेना चाह रही हूँ कि मेरे हिसाब से तो महासभा सोल का होना चाहिए, क्योंकि हम बहुत दफा ऐसी कोशिश करते हैं कि हम अपने जिस्म को बेवजह तकलीफ देते हैं, हालांकि रूह उसके लिए तैयार नहीं होती। जैसे अभी अगर किसी का दिल नहीं चाह रहा हिजाब लेने को और हम किसी दीनी अदारे में आते हैं, फिर हिजाब ले लेते हैं, फिर वक्ती तौर पे लेते हैं, फिर उसको छोड़ भी देते हैं, तो जब तक हम अपनी सोल को उसके लिए प्रिपेयर ना कर लें, वो अल्लाह के आगे ना झुक जाए, वो इतनी अदात बर्दाश्त ना कर ले कि उसे अल्लाह की पहचान हो जाए, मार्फत आ जाए, ईमान आ जाए, ईमान का जज्बा उसमें पैदा हो जाए, तो उसे अपने जिस्म को तकलीफ नहीं देनी चाहिए, क्योंकि इस तरह तो नफाक पैदा होता है। जिस्म और रूह दोनों आपस में हर वक्त लड़ते रहते हैं। तो आप प्लीज मुझे ये बताइए कि क्या ये मैं जो सोच रही हूँ ये सही है, प्लीज मैं आपसे गाइडेंस चाहती हूँ इस मामले में। असल चीज जो है वो सोच और अमल है, यानी अपनी सोच का जायजा ले कि वो सही है या नहीं, और फिर अमल का कि आप जो कर रहे हैं वो भी ठीक है या नहीं, और फिर अगर वो ठीक नहीं उस मियार के मुताबिक जो कुरान और सुन्नत ने हमें दिया है, तो अपने आप को कोई भी सजा दे सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम साहब। वालेकुम अस्सलाम। साहब मेरा ये सवाल है कि एक गुनाह हो जाए इंसान से तो वो तौबा नस्तर पाक अल्लाह ताला से बहुत ज्यादा करे, उसकी माफी भी मांगे, लेकिन उसका दिल मुतमिन ना हो कि वो मतलब ये चाहे कि आखिरत में मुझे इसकी सजा ना मिले, मुझे इस दुनिया में सजा मिल जाए। ये भी उसको नहीं कहना चाहिए कि मुझे दुनिया में सजा मिल जाए, क्योंकि हमारी इतनी बर्दाश्त नहीं है कि हम दुनिया में भी सजा भुगत सके। वो एक शख्स का वाकया आता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको मिलने के लिए गए, उसको देखा तो वो शख्स बहुत बीमार था, तो आपने कहा कि तुम्हें क्या हुआ, तो उसने कहा मैंने ये दुआ मांगी थी कि आला आखिरत से पहले मुझे दुनिया में सजा दे के पाक कर दे। तो आपने फरमाया कि हम में से किसमें इस्तेआत है कि हम इस सजा को भुगत सके, हमें अल्लाह से हमेशा आफियत मांगनी चाहिए और तौबा इस्तगफार करनी चाहिए, और जब तक हमारा दिल मुतमइन नहीं होता हम करते चले जाएं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपसे ये कहना चाह रही थी कि इंसान जब भी कोई अमल करता है तो उसके पीछे कोई ना कोई इमोशन जरूर होते हैं उसके पीछे ना, और जो उसको मोटिवेट करते हैं, मसलन हम कोई भी काम करने के लिए उठते हैं या तो उसके पीछे गुस्सा होता है जिसकी वजह से हम वो काम फौरन फौरन करते हैं, बस काम हर काम कर ही कह रही, या मोहब्बत का जज्बा होता है, और इस तरह के जिस तरह मैं आपको इस मिसाल से वाजा करती हूँ वहाँ के बस काम जो अल्लाह की रजा के लिए करते हैं, मसलन जंग के वक्त एक मुजाहिद तो इसी मकसद के लिए लड़ता है ना कि वो अल्लाह के दीन को सरबुलंद करे, लेकिन जब वो देखता है कि उसके साथी इस तरीके से मारे गए तो उसमें उसका गुस्सा अपना ज़ाती गुस्सा भी शामिल होता है, तो एक लम्हा होता है इंसान के लिए कि उसके उसमें नफ्स की एक चीज में शामिल हो जाती है, तो ऐसे लम्हात में से क्या करना चाहिए। इसमें कोई हर्ज नहीं, अल्लाह ताला ने बनी इसराइल के सामने फिरौन को गरकाब किया था ताकि बनी इसराइल को एक सेटिस्फेक्शन भी हो कि दुश्मन जो है वो खत्म हुआ है। इसी तरह मोमिनों को भी जहाँ जिहाद का हुक्म दिया गया वहाँ ये बताया गया वयुज़हिबु ग़ैज़ा क़ुलूबिकुम कि अल्लाह तुम्हारे दिलों का गुस्सा भी ले जाए, तो ये तो कुदरती बात है और वो गुस्सा भी अल्लाह की खातिर ही होता है, तो जो गुस्सा अल्लाह की खातिर हो वो भी बायस अजर होता है, क्योंकि उसमें शिद्दत आ जाती है ना अटैक करने में। हाँ जी, कुदरती बात है कि इंसान का जो माहौल है उस पर असर अंदाज होता है। ये कैसे हो सकता है कि सर्दी और आपको ठंड ना लगे, और धूप तेज हो और आपको गर्मी ना लगे, और आपके इर्द गिर्द आपके साथी जो है वो मारे जा रहे हैं और आपको गुस्सा ना आए, ये तो कुदरती बात है और इससे रोका नहीं गया। ये नहीं कहा गया कि तुम लकड़ी बन जाओ और तुम्हारे अंदर कोई जज्बा ही ना हो, बस सिर्फ ये है कि वो सब चीजें अल्लाह की खातिर हो जाए। उस्तादा तिब्बत के पहाड़ियों में एक इदारा है चीन के शाओलिन टेम्पल के नाम से जो कि मार्शल आर्ट सिखाता है, और उसमें ये चीज मराकबा भी करवाते हैं अपने चुने हुए स्टूडेंट्स को। अच्छा। कि जो सबसे बेहतरीन होता है उसको कहते हैं कि आप इस रियाजत में आए, और वो सालों बैठे रहते हैं अकड़ के इसी तरीके से, और उनकी खास टाइमिंग होती है, लेकिन बहुत कम ये चीज पा लेते हैं, मतलब वो कहते हैं कि ऐसी ची की एक कुवत, ची नाम की एक कुवत पैदा होती है जो कि करियर की हड्डी से सांप की कुंडली के माने पैदा होती है, और इंसान में बहुत ही यानी कि अजीब गरीब किस्म की कुवतें आ जाती हैं, ताकतें आ जाती हैं, इनका कहना ये है। इस तरह मतलब बाकी मजाहिर में भी मराकबे के तसव्वुरात पाए जाते हैं, लेकिन ये ना कि वो अननेचुरल है वो चीजें। आप देखिए कि ये जो दूसरे मजाहिब में ऐसी चीजें हैं ना, और जिसमें
ऐसी कुव्वतें और इस तरह की चीजें पैदा होती, दरअसल वो शैतान होता है कि जो अपने रास्ते पे चलाने के लिए फिर इंसानों के ऊपर हावी होता है और उनको वक्ती तौर पर एक ताकत की शक्ल भी उनके अंदर आ जाती है, लेकिन दुरुस्त नहीं है ऐसा कुछ भी करना। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम सलाम। सदा मैं एक बात शेयर करना चाह रही थी कि हम लोग ये पढ़ रहे हैं ना नफ्स के बारे में, तो नफ्स की तो बहुत सारी इकसाम है, तीन इकसाम है, नफ्स से हमारा लवामा और मुतमाइना। तो हम लोग सिर्फ नफ्स हमारा ही की बात मानते हैं, जबकि ये नफ्स जो लवामा है उसकी बात ज्यादा मानी जाए। जब वो हमें मलामत करता है तो हम लोग को चाहिए कि उसकी भी आवाज सुनी जाए ना। वो मुहासबा करेंगे तो उसकी फिर सुनेंगे, क्योंकि उसको भी वक्त मिल जाएगा अपनी बात करने का। ऐसे होता है ना, जो नाटी बच्चे होते हैं वो सारी तवज्जो ले जाते हैं ना माँ बाप की, तो जो काम एंड क्वाइट होते हैं उनको फिर मौका दें तो उनकी गोशमाली करके ही दूसरों को मौका मिलता है। तो अम्मारा की गोशमाली करेंगे तो फिर लवामा का वक्त आएगा। अस्सलाम वालेकुम उस्ताजा। वालेकुम सलाम। मुझे जो मुराकबा से समझ आई है वो ये है कि जैसे आपने बताया कि इसका मतलब निगरानी करना है, तो जब इंसान किसी चीज की निगरानी करता है ना तो इस चीज को चारों तरफ से बचाने की पूरी कोशिश करता है और अलर्ट रहता है। तो इसलिए हमें अपने नफ्स का मुहासबा करने के लिए बहुत अलर्ट रहने की जरूरत है, और जब हम अलर्ट होंगे तो यकीनन हम नफ्स का मुहासबा करने में हमें आसानी होगी। दुरुस्त समझ आई है, क्योंकि गाफिल तो ऐसा नहीं कर सकते। देखे ना, गफलत की क्यों मजम्मत की गई है, क्योंकि गफलत ऐसी जैसे नींद हो, फिजिकल बॉडी सोती है ना, तो इसी तरह जहनी और रूहानी नींद जो है वो गफलत है। तो गफलत से निकलेंगे और जागेंगे, होश में आएंगे तो ही गलतियां नजर आएंगी और हिसाब कर सकेंगे। अस्सलाम वालेकुम उस्ताद। वालेकुम सलाम। लास्ट टाइम इतना अच्छा लेसन था कि मैं घर जाते हुए इतनी एक्साइटेड थी कि मैं जाते साथ बहुत अच्छा सा प्लानर बनाऊंगी और उसमें ऐसी ऐसी सजाएं अपने आप को तजवीज करूंगी जो पहले कभी नहीं की थी। लेकिन ऐसा हुआ कि मैं जाते साथ कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स में घिर गई कि मैं नहीं बना सकी प्लानर। फिर अगले दिन मैंने जल्दी जल्दी अपना वो काम निकाला जो मेरा राइटिंग का प्रोजेक्ट है, तो मैंने सोचा कि मैं इसमें इतनी डिले करती रहती हूँ, प्लानर बाद में बना लूंगी। तो उस समय मैंने जल्दी जल्दी से लिखना शुरू कर दिया और सारा दिन मैंने यानी बिल्कुल कोई ब्रेक नहीं अपने आप को दी, और इतनी मैं रात को बड़ी खुश हुई कि मैंने बड़ा अच्छा काम कर लिया, कंप्लीट कर लिया एक ही दिन में। अच्छा, फ्राइडे को भी बहुत भाग भाग के काम कर रही हूँ प्लानर नहीं बन रहा, लेकिन ना सबक रिवाइज किया ना प्लानर बनाया, तब बहुत खुश हो रही मैं अपने आप से। तो जब सैटरडे को जब मैं फाइनली जब जाहिर ब्रेक डाउन हो गया मेरा, क्योंकि थोड़े ऐसी कमजोरियां हैं जिस्म की कि वो ब्रेक डाउन हो जाता है, फिर उस वक्त मैंने सोचा कि नफ्स में कितने धोखे है ना, कि बजाय ये कि मैं लिखती और उसके लिए सजाएं तजवीज करती, उसने कहा मैं भाग भाग के इतना इसको काम करके दिखाऊं कि ये बस खुश हो जाए मुझसे और मुझे कोई सजा ना तजवीज हो और ना ही कोई ऐसी प्लानिंग हो कि जिसमें मैं फंसूं। तो ये इन चीजों की यानी कि बहुत बारीक नजर चाहिए अपने आप को इस चीज को पहचानने के लिए। और कल एक छोटे से वाक्य से फिर मुझे और ज्यादा समझ आई कि वो मैंने संडे को ना कुछ गाजरें मंगवाई थी हलवा बनाने के लिए, तो मैंने अपने उसको हेल्पर को कहा कि जल्दी से मुझे काट दो और फिर मैं इनको वो कर लूंगी। खैर वो उसने काट दी, लेकिन वो प्लानिंग के बगैर था वो काम, तो और काम बीच में आ गए। मैंने कहा अच्छा मैं इसको चलो कल बना लूंगी, उसको मैंने फ्रिज में रख दिया। कल जब मैंने शाम को मुझे टाइम मिला वो करने का, मैंने वो निकाली फ्रिज से अपनी तरफ से बड़ी खुश थी कि वो पड़ी हुई है और कर लूंगी मैं, लेकिन जब मैंने निकाली ना तो ब्लैक हो चुका था उनका कलर, कहीं कहीं से फंगस सी लग गई थी उनको। तो उस वक्त मुझे इतनी ज्यादा ये समझ में आया कि पूरा हफ्ता गुजर गया पिछला लेसन सुने हुए, और मैं ये समझ रही हूँ कि वो पड़ा है मेरे जहन में और मैं किसी भी वक्त उसको निकालूंगी, यूज कर लूंगी, जैसे ये गाजर पड़ी हुई थी और मैंने सोचा था मैं इनको यूज कर लूंगी। लेकिन कुछ काम ऐसे होते हैं जिनको हम डिले नहीं करना चाहिए। तो मैं सबसे ये बात शेयर करना चाहती थी कि जब हम ये लेसन पढ़ते हैं उसी वक्त इसको रिवाइज करें, यानी कि फौरन फौरन उसको रिवाइज करें, फौरन फौरन अपने लिए उसमें से कुछ नुक्ते निकालें, कुछ पॉइंट्स, कुछ अपने लिए रिव्यू लिख लें, चाहे सबके सामने ना आकर बोल सके लेकिन एटलीस्ट अपने लिए, ताकि वो जो फ्रेशनेस के साथ जो इल्म हासिल किया है ना उसकी बात ही और होती है, वरना वो खराब हो जाता है। यानी कि वो उसमें वो इफेक्ट नहीं रहता जब आप एक हफ्ते के बाद उस किताब को खोलें कि जल्दी जल्दी से पढ़ लें, कोई कॉमेंट करना पड़ जाएगा या कुछ। तो बस यही बात मैं शेयर करना चाहती हूँ। वालेकुम सलाम। मैं ये शेयर करना चाहती थी कि जो अल्लाह ताला को देखने का
है वो मेरे जहन में ये है कि अल्लाह ताला को हमने इमेजिन नहीं करना, मतलब हम ये देखेंगे कि हम नमाज पढ़े और अल्लाह से बात करें, अल्लाह ताला हमारे इतने करीब है कि वो सबको जानते हैं, बस ये फीलिंग हो, मतलब वो हमें देख रहे हैं, वो तो फिर ये है कि वो हमें चेक करें, बहुत दूर से देख रहे हैं, मतलब हम उन्हें देख रहे हैं तो वो बिल्कुल हम उनसे बात करें, मतलब हम उनको तो नहीं देख रहे हैं, हम तो जायनमाज पे देख रहे हैं, लेकिन हमारे सामने वो है बहुत करीब। हाँ जी, करीब महसूस करना जो है वो असल वालेकुम अस्सलाम जी उस्ताजा, ये एक सवाल है 548 के सेकंड पैराग्राफ जी, अमल बाद महासभा पैराग्राफ नंबर 2, इसमें इन्होंने सवाल पूछा है कि मोमिन से कोई कोताही हो जाती है तो वो होश में आ जाता है और कहता है कि इसने क्या हासिल करना चाहा, और पहले लिखा हुआ है कि वो कहता है मेरे और तेरे दरमियान रुकावट डाल दी गई है, तो क्या कोताही वो चीज हासिल करने के बाद होती है तो फिर वो होश में आता है? जी, इसमें आप देखिए कि मैं इसे दोबारा पढ़ देती हूँ ताकि समझ आ जाए। मोमिन के सामने नागहानी तौर पर यानी अचानक कोई चीज आ जाती है, मसलन कोई हराम चीज आ जाती है, वो उसे पसंद आती है और कहता है खुदा की कसम मैं तुझे चाहता हूँ और तू मेरी जरूरत है, लेकिन तुझे हासिल करने का मेरे पास कोई हीला नहीं, तेरा हासिल करना बहुत दूर हो गया, मेरे और तेरे दरमियान रुकावट डाल दी गई। ठीक है, अब ये वो अपना एहतसाब भी कर रहा है ना साथ साथ, और साथ अपने आप से भी बात कर रहा है। मसलन कोई लड़का किसी लड़की से शादी करना चाहता है, ठीक है, लेकिन कर नहीं सकता, तकदीर में नहीं लिखा मेरे और तेरे दरमियान रुकावट डाल दी गई, और फिर कोई कोताही उससे हो जाती यानी कि कोई नाजायज ताल्लुक है, फिर वो होश में आ जाता है और कहता है मैंने इससे क्या हासिल करना चाहा, यानी इस काम से मेरा और इसका क्या ताल्लुक, यानी अब वो अपना एहतसाब कर रहा है उस गलती पर, मैं इंशाल्लाह इसकी तरफ कभी रुजू नहीं करूंगा, और वो गलत फ्रेंडशिप छोड़ देता है। समझ आ गई जी उस्ताद, जज़ाकअल्लाह। वैयाकुम उस्ताद, एक और सवाल है कि अगर कोई हमें गलती हमारी बताता है तो हमें अच्छा नहीं लगता और हम उसके बारे में सिर्फ सोचते रहते हैं, हमारी रातों की नींद चली जाती कि उसने हमें ऐसा क्यों कहा, लेकिन उसकी इस्लाह नहीं करते या उसका हिसाब नहीं करते, तो इस आदत को हम कैसे अपने अंदर से निकाल सकते हैं, इसके लिए कोई? देखिए, पहले भी एक दफा बात हुई थी ना, जिस दिल में अल्लाह का डर आ जाता है ना फिर वो लोगों से नहीं डरता, ठीक है, क्योंकि ये जो है ना किसी की नाराजगी बर्दाश्त करना भी दिल गुर्दे का काम होता है। मसलन जो लोग आपको ज्यादा अजीज होते हैं वही आपका इम्तिहान भी होते हैं, उनको आप गलती बता भी नहीं सकते क्योंकि उन पर आपको रहम भी बहुत आता है, और फिर आपको ये डर भी होता है कि अगर गलती बताई तो ये नाराज हो जाएंगे और हमको छोड़ देंगे। मिसाल के तौर पर आप भी एक माँ हैं, आपने देखा होगा कि आपका बच्चा कोई गलत काम कर रहा है तो आप उसे डांटना भी चाहते हैं लेकिन उसमें रियायत बरत जाते हैं, क्यों? कि फिर ये बिल्कुल हाथ से ना निकल जाए, होता है ना, उस डर से फिर हम उसकी इसलाह भी नहीं सही तरह करते। तो इसी तरह दोस्त भी होते हैं, दोस्त हमें अजीज होते हैं लेकिन हम उनकी इसलाह क्यों नहीं करते, इस डर से कि फिर वो तो हमारे दोस्त ही नहीं रहेंगे। लेकिन सवाल यही है ना कि इस पर काबू कैसे पाए। मसलन आप अपना एक इम्प्रेशन बनाए हुए किसी पर के लोग आपको बड़ा अच्छा समझते हैं, लेकिन आपको जो अच्छा समझते हैं उन्हीं की अगर आप किसी गलती की सलाह कर दें तो आपके दुश्मन हो जाएंगे। अब उनकी दुश्मनी मोल लेना कोई आसान काम है? बड़ा मुश्किल है। लेकिन जब आपको ये यकीन हो ना कि आपने दुरुस्त बात की है और आसान तरीके से की है और अल्लाह के लिए की है, तो अल्लाह ताला दिलों में मोहब्बत डाल देता है उन्हीं लोगों के जो आज आपके दुश्मन होते हैं आपके उनकी इसलाह करने की वजह से। लेकिन अगर आप किसी की गलती देखकर उसको नहीं बताते तो आप देखेंगे कि वही लोग आपके अभी वक्ती तौर पर अगर दोस्त है तो कल दुश्मन बनेंगे, लाजमी बनेंगे। क्यों? वो कहेंगे कि ये कौन था, जिन बच्चों को माँ बाप नहीं समझाते ना, बचपन में तो शायद बच्चे उन माँ बाप से प्यार करें लेकिन बड़े होकर उन्हीं को बुरा भला कहते हैं कि हमारे माँ बाप ने हमें तरबियत क्यों ना दी, हमारी इसलाह क्यों ना की। अगर कोई उस्ताद नरम है और खामखा की तरफदारी कर रहा है स्टूडेंट्स की
और उनकी गलती नहीं पकड़ता और उन्हें नहीं इसलाह करता, तो हो सकता है वक्ती तौर पे उसकी बड़ी तारीफ करें कि सो स्वीट सो काइंड, लेकिन जब बड़े होकर उन्हें पता चलेगा कि और कितना ज्यादा उनके साथ जुल्म हुआ है, तो उसी उस्ताद को शायद बुरा भला भी कहें कि उसने हमें कुछ नहीं सिखाया और हमारी गलती हमें नहीं बताई। तो कभी भी अपना इम्प्रेशन बनाने के लिए, लोगों की नजर में हर दिल अजीज हर आंख का तारा बनने के लिए हर एक की मर्जी की बात ना करें, और इस मामले में सिर्फ अल्लाह से डरें। ये नहीं कि बदतमीज और बदअखलाक हो जाएं, लेकिन ये कि बाज़ औक़ात कड़वी दवा भी देनी पड़ती है इस्लाह के लिए या सेहत के लिए। शायद पहले भी किसी तफसीर में मैंने ये कहानी आप लोगों को बताई होगी कि एक दफा मैं हरम में थी और एक औरत मेरे पास नमाज पढ़ रही थी और फिर सो गई और फिर उठी और फिर पढ़ने लगी, तो जो और औरतें थी उन्होंने उसको मना किया कि तुमने वुज़ू नहीं किया, लेकिन वो किसी की बात नहीं सुन रही थी, सबसे लड़ झगड़ रही थी। तो मैंने उसकी तरफ ऐसे गौर से गहरी आंख से देखा और उसका हाथ पकड़ के कहा कि तुम अल्लाह से नहीं डरती हो, कहाँ बैठी हुई हो। यानी अब मुझे एग्जैक्ट वर्ड तो याद नहीं, लेकिन ये कि दो तीन जुमले मैंने बोले और वो डर के वहां से उठ के चली गई। उस वक्त क्या चीज थी मेरे जहन में, मेरे जहन में ये था कि मैं ये सिर्फ अल्लाह के लिए कह रही हूँ और अल्लाह की अजमत के लिए जिसके घर में मैं बैठी हूँ, और उस घर की अजमत के लिए कि वहां पर कोई गलत काम करना और ज्यादा बड़ा जुर्म हो जाता। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो जो इतनी सारी औरतों से नहीं मान रही थी वो मान गई। तो जब आप अल्लाह की खातिर कोई काम करते हैं ना, तो आपके अंदर एक ईमान की कुव्वत आ जाती है, और उस कुव्वत के साथ आप इस बात की फिर परवाह नहीं करते कि दूसरा आपके लिए क्या सोच रहा है। अगर आज तकलीफ भी उसको होगी और वो बुरा भी सोचेगा तो कोई बात नहीं। मन अहब्बा लिल्लाह व अबगज़ा लिल्लाह व आता लिल्लाह व मना लिल्लाह फ़क़द इस्तकमल अल ईमान। एक और ये सवाल इन्होंने पूछा है, चाह नहीं रहे होते लेकिन हमें वसवसा आ जाता है किसी गलत काम का, तो क्या हम इस पे जंग करें, इसका मुआसबा करें या इसको सजा दें, या फिर उस वक्त सजा दें जब हम इरादतन कोई काम सोचते हैं? तो डिपेंड करता है, दोनों तरह हो सकता है। ताज़ा ये एक सवाल है, इन्होंने पूछा है कि समटाइम्स वी आर फोर्स टू डू समथिंग विच इज रॉन्ग बाय आवर रिलेटिव्स, व्हाट टू डू, इसको हम किस तरह से फिर कंपेंसेट करें कि अगर हमारे घर वाले हमें किसी गलत काम के लिए फोर्स करते हैं, मिसाल के तौर पे बिदात है जैसे, नहीं करें, उन्हें कह के गलत है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने क्या किया था? असल बात यह ना कि हम घर वालों की मोहब्बत से महरूम नहीं होना चाहते, हम चाहते हैं कि वो फिर उनसे जो फायदे हमें पहुंच रहे वो पहुंचते रहे। तो कोई बात नहीं, वक्ती तौर पर थोड़ा सा नाराज होंगे, लेकिन आप उनको समझाएं भी ताकि उन्हें पहले पता चले। सबसे पहले बात ये कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उठते ही छोड़ नहीं दिया था सबको, क्या किया था, हर तरह से समझाया था, लॉजिक से समझाया था, सारी दलीलें दी थी। तो हमें भी उनको समझाना चाहिए, बताना चाहिए, और गलत काम में तो बहरहाल शरीक नहीं होना चाहिए। चलिए ठीक है, आज के लिए मेरे ख्याल इतना ही काफी है। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।